ये टॉप पिन 6 एम्पियर की है। सबसे पहले टॉप पिन के इस फाइबर को वायर में इस तरह से डालना है। ये सपोर्टिंग फाइबर एक साइड से पूरा खोलना है। वायर्स को टॉप पिन के पॉइंट में डालने से पहले प्लायर से प्रेस करना ना भूले। यहाँ टॉप पिन के पॉइंट L लाइन मतलब फेज, N न्यूट्रल और E मतलब अर्थिंग है। तो सबसे पहले टॉप पिन में अर्थिंग पॉइंट में अर्थिंग वायर, ग्रीन वायर जोड़ना है। फिर हम L इसमें रेड वायर मतलब फेज वायर जोड़ेंगे। लास्ट में हम N मतलब न्यूट्रल वायर, ब्लैक वायर इस पॉइंट में जोड़ना है। टॉप पिन में वायर्स को इस तरह तरतीब दे के वो टॉप पिन के फिटिंग वाले स्क्रू या कॉर्नर में ना दबे। ये फाइबर को ऊपर लेकर स्क्रू हल्के से टाइट करेंगे। फिर ये वायर सपोर्टिंग फाइबर को उसके खांचे में लगाकर टॉप पिन को इसके स्क्रू से टाइट कर देंगे।